बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि सब भाई ठीक ठाक होंगे। आज हम आपको बताएंगे कि गाड़ी का इंजन क्या मसला आता है। गाड़ी के इंजन में ये इंजन है ना, इसका इंजन सील हो गया था, इसकी गरारियाँ ख़राब हो गई थी। अभी ये खोल के फिटिंग की, ये इन भाई ने बहुत मेहनत की है। अभी ये गाड़ी के को फिट करेंगे, फिर आपको दिखाएंगे। अभी नीचे उतार रहे हैं, अभी इसको वो वॉशिंग पर कर वॉश करेंगे। ये ताजी हैं, इनका 60 साल का तजर्बा है। तो पुराने बुजुर्ग हैं, इस वर्कशॉप में काम करते हुए इनको 20 साल हो गए हैं। इनका बहुत तजर्बा है। ये अभी गाड़ी उतार रहे हैं।